ऐसे घोड़े देखने गए तो HM गोट फार्म पे आओ। ना रह सकूंगा मैं दूर इनसे, है मेरी जन्नत गलियां तेरी, उम्मीद ये सीने में लेके मैं हूँ जी रहा, कभी तू मिले मुझसे कहे कि मैं हूँ बस तेरा, तू ही मेरा मेरा मेरा, तू ही मेरा मेरा मेरा, तू ही मेरा मेरा मेरा। अस्सलाम वालेकुम मेराज भाई। वालेकुम अस्सलाम। भाई क्या खूबसूरती है भाई ये। भाई माशाल्लाह शाने ने भाई क्या है, इसकी डिटेल्स क्या है? ये जेके ब्लड लाइन में, ठीक है। हाँ भाई और 8 दांत फ्रेश कर रहा है, जी। 8 दांत फ्रेश कर रहा है और 85 केजी बोलेगे तो इसमें तो ज़्यादा है, 85 केजी बताएगी। भाई कैमरे पे जस्टिफाई नहीं हो रहा है भाई उसकी ब्यूटी। माशाल्लाह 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 भाई बहुत प्यारी चीज़ है सर। ये फॉर सेल के लिए, फॉर सेल के लिए ये भाई। फॉर सेल इसके अलग से रील चला देंगे अपन, उसमें प्राइस रहेगा बता देंगे। अलग से, सब बता देंगे इसका। भाई अग्रेशन देखो क्या प्यारी चीज़ है माशाल्लाह। किसका है भाई, क्लाइंट का है अपना खुद का है? क्लाइंट का। क्लाइंट का है माशाल्लाह भाई। भाई सींग भी बहुत प्यारी खोला इसने मेराज भाई। हैदराबादी में भाई ये। हैदराबादी में है, ठीक है। ये भी पलाई पे अपने पास अपना पलाई का रिजल्ट दिखा देंगे ये वीडियो में। देखने वाले जो बकरे वो अपन रील्स पे दिखा देंगे भाई, रील अपलोड कर देंगे। माशाल्लाह अपनी हैदराबादी। हाँ तो भाई एक से एक की डिजाइन है माशाल्लाह, सब अपने रिजल्ट है। प्योर कोट है भाई ये करौली में ना करौली में माशाल्लाह। भाई बहुत गर्म है भाई ये। बहुत गरम बच्चे सब, ठीक है भाई। ये कौन सा है मेराज भाई? वीडियो में सारी चीजें समझ में आ रही है, पलाई रिजल्ट माशाल्लाह। माशाल्लाह ये अब्दुल केली, ये सब बकरे 2500 रुपये में पल रहे अपने पास। पलाई का क्या प्राइस बोला आपने? 2500 2,500 का। बकरा इतना 2500 है, उसके बाद 3000 हो जाएगा। ये रॉकेट ब्लड लाइन में माशाल्लाह हैदराबादी, ये भी सब अपने पास पल रहे हैं भाई। ये सब रिजल्ट पे जानवर। लो इसको सामने लो मेराज भाई। और जो साइड में ये घोड़ा खड़ा है भाई ये भी पलाई पे माशाल्लाह। सारे पलाई के बकरे अपने पास जो सेल के लिए है वो रील्स में आ जाएंगे बकरे। बाकी सेल्स पलाई का रिजल्ट देखो माशाल्लाह, बकरों की चमक अच्छी। मेराज भाई आपका नंबर बोल दो एक बार। 9768717829। 2027 के लिए कोई भेजना चाहता है तो भेज सकते हैं। अभी तो भर गया ना भाई? अभी तो फुल है, 2027 के लिए खाली। ठीक है, कांटेक्ट करो मेराज भाई को। हाँ। रहेगा तो फार्म पे आके ले लो डायरेक्ट। 27 वाले बकरे तो ही भेजना, अभी है ईद वाले अपने पास जगह नहीं बची है, नहीं तो ले लो। नहीं सेल के लिए रहेगा तो कॉल कर देगा आपको ना। ठीक है मेराज भाई, चलो अल्लाह हाफिज़।